बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद ज़ैन और आप देख रहे हैं देवल शरीफ ऑटोज़ यूट्यूब चैनल। तो आज मेरे पास है स्पेशल एडिशन 125 गोल्ड एडिशन, सॉरी स्पेशल एडिशन नहीं है, गोल्ड एडिशन है। तो इसके जो टैबलेट की आवाज़ है मैं वो स्टार्ट करके भी दिखाता हूँ आपको। तो ये जो जब चलता है, जो गर्म होता है तो टैबलेट की आवाज़ ज़्यादा हो जाती है। तो इसको भी सेटिंग करेंगे इसकी। तो कुछ अभी टैबलेट को खोलते हैं, सारा कुछ सेट करते हैं। तो उससे पहले अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। आपने मैग्नेट आपा नहीं खोलना है इसका, आपने सिर्फ एलकी की ले लेनी, 10 नंबर वाली एलकी है, एलकी के साथ आपने खोलना है इसको। तो अभी जो है इसका ये वाला नट जो है इसमें 10 नंबर वाली एलकी लगती है। तो ये एलकी इस पे लगेगी यहाँ पे। तो इसको थोड़ा मुश्किल खुला है, थोड़ा ज़ोर लगा, ओवर ज़ोर लगा है हमारा, तो बिल्कुल है। उसके बाद ये ऊपर वाला जो नट है यहाँ पे लगता है जो एलकी वाला, उसमें लगेगी 6 नंबर वाली एलकी। तो ये दोनों को खोल लिया। अभी टैबलेट कवर लूज़ करते हैं, दूसरी साइड से लूज़ हो रहा है, मतलब नट खोल रहे हैं दूसरी साइड से। इस साइड से भी इसके नट खोलते हैं। वो नट खोलने के बाद इसको टॉप पे करते हैं। टॉप पे करने के बाद इसको हम टैबलेट की एडजस्टमेंट करेंगे प्रॉपर। तो फिलर गेज भी है, फिलर गेज की मदद से भी कर सकते हैं, लेकिन हमने हाथ से करना है क्योंकि हाथ से काम मज़े वाला होता है। तो फिलर गेज भी हमारे पास है, लेकिन हम वो इस्तेमाल कम करते हैं। तो अभी इसके टैबलेट की एडजस्टमेंट करते हैं। सबसे पहले हमने इसका फ्यूल टैंक उतारा, क्योंकि इसके जो बोल्ट हैं यहाँ पे जो टैबलेट कवर वाले हैं तो वो लूज़ हुए पड़े थे, मतलब स्लिप थे ऊपर से, लूज़ तो नहीं थे, स्लिप थे ऊपर से। तो इसलिए हमने फिर ऊपर से इसको टैंकी को, फ्यूल टैंक को उतार लिया, सीट भी खोल ली ताकि इसकी अच्छी तरह से सफाई हो जाए। उसका यूरो फिल्टर यहाँ पे है, वो भी साफ़ हो जाए। और इसका यूनिट भी यहाँ पे है। इसको जो गोल्ड एडिशन या स्पेशल एडिशन कोई भी सेल्फ स्टार्ट बाइक है जो 125 है, तो उसका यूनिट भी यहाँ पे है। और जो फिल्टर है वो ये वाला यूरो वाला, तो ये भी हमने सोचा कि साथ में फ़िल्टर भी साफ़ कर देते हैं। इसका ऑयल भी चेंज हो रहा था और साथ लगे इसका ये फ़िल्टर और दूसरा फ़िल्टर साइड वाला जो कार्बोरेटर वाला फ़िल्टर है वो भी साफ़ हो रहा था। तो हमने सोचा कि साथ लगे ये भी कर दें, चेक कर लें, सारा कुछ ओके कर दें यहाँ पे। तो टैबलेट करने के लिए हमने इसलिए फ्यूल टैंक खोला क्योंकि ये नट जो है यहाँ पे स्लिप थे, ये देखें। तो अभी इसका जो है प्रॉपर हम खोलते हैं इसको। तो खोलने के बाद इसको फिलर गेज, मैंने सोचा था कि नहीं करनी फिलर गेज के साथ टैबलेट, लेकिन मैंने फिर सोचा कि आपको दिखाने के लिए, मतलब प्रॉपर गाइड जो फिलर गेज जब इस्तेमाल करते हैं। देखिए फिलर गेज मेरे पास है, इसके अंदर पतरियाँ भी हैं, डिफरेंट पतरियाँ हैं ऊपर। तो इसके साथ जो टैबलेट होते हैं तो वो ज़बरदस्त होते हैं, कोई आम बंदा भी कर सकता है कि इसके में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, बिल्कुल सेम दोनों एडजस्ट होंगे। अगर आप कोई भी पतरी इसमें डाल के टैबलेट करेंगे ना इसके, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। एक दूसरे में हल्का सा भी फ़र्क नहीं आएगा अगर आप इस फिलर गेज के साथ टैबलेट करते हैं। जो अगर अंदाजे के साथ करते हैं टैबलेट तो उसमें फ़र्क आ सकता है, ऊपर वाला कम हो सकता है, नीचे वाला कम हो सकता है, एक आधे में फ़र्क आ सकता है। लेकिन जब फिलर गेज के साथ आप टैबलेट टाइट करेंगे तो उसके साथ बिल्कुल इक्वल एक जैसे होंगे। तो हम अभी इसके साथ ही करेंगे, हमने वैसे अंदाजे के साथ नहीं कर रहे। तो अभी इसको खोलते हैं क्योंकि नई बाइक है तो हमें इसमें रिस्क नहीं लेना चाहिए, लेकिन मैंने आगे कहा था कि नहीं करेंगे, तो फिर हमने करने इसी के साथ हैं अभी। तो अभी जो है हमारे टैबलेट जो है टैबलेट कवर खुल गया है। तो टैबलेट कवर निकाल के बाहर, तो इसको पहले सफाई करते हैं, ऊपर जो रिंग वाली जगह है तो इसको साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद हम साथ लगे इसकी टैबलेट एडजस्ट करते हैं। तो इसको यूरो पैप भी निकाला है और तो इसकी फिलर गेज के साथ अभी टैबलेट करते हैं। तो भाई फिलहाल निकाल लेते हैं बाहर, थोड़ा सा टॉप पे करना पड़ेगा। टॉप पे निकाल करने के बाद फिर निकलेगा। वैसे 125 का टैबलेट कवर बाहर नहीं आता। तो आपके सामने अभी टैबलेट कवर बाहर आ गया। तो अभी इसके टैबलेट करते हैं एडजस्ट। तो अभी इसके जो फिलर गेज इस्तेमाल करने के साथ साथ हम इसके टैबलेट करते हैं। तो फिलर गेज आपके ना अपने हिसाब से mm में होती है, जो फिलर गेज होती है। तो इसको आपने mm के साथ निकालना है, अंदर से बाहर निकालेंगे। डिफरेंट mm की पतरियाँ हैं यहाँ पे, फिलर गेज जिससे ही बोलते हैं, जो डिफरेंट mm की पतरियाँ होती हैं। भाइयों को आपको सबको पता ही होगा। तो अभी इसको पतरियाँ निकालते हैं, अपने हिसाब से एडजस्ट करेंगे क्योंकि ये नया बाइक है, इसमें हल्की सी प्ले है आगे। तो ये टिक टिक की आवाज़ आती है इसमें, जब चलता है तो टिक टिक की आवाज़ आती है। तो अभी इसके साथ हम फिलर गेज के साथ इस्तेमाल करके तो इसको टैबलेट करेंगे। अभी हमने जो फिलर गेज है, सबसे मिनिमम जो पतरी है, ब्रेक पतरी है, उसके साथ किया आप शेविंग ब्लेड होता है जो नाई के बाद, मतलब हजाम वाले के पास ब्लेड होता है शेविंग वाला, उसको भी यहाँ पे डाल के आप इसकी एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन हमने वो काम नहीं करना, वो
हाथ पे लग जाएगा, इस तरह कट वगैरह लग सकता है। तो हमारे पास सबसे जो ब्रीक पतरी थी ये वाली थी, इसके पास नज़र नहीं आ रहा है, इसके ऊपर इसको जंग पड़ गया पड़े हम इस्तेमाल नहीं करते ये वाले, हम हाथ से ही करते हैं काम। तो हमने ये इस्तेमाल ही नहीं, कभी फिलर गेज इस्तेमाल बहुत कम करते हैं। तो इसके जब मिनिमम सबसे ब्रीक ब्लेड है उसके साथ हमने किया है इसको टैबलेट को एडजस्ट। अभी बिल्कुल नॉर्मल प्ले है, नॉर्मल बिल्कुल नॉर्मल थी, फुल टाइट नहीं करना आपने, हल्का फुल लूज़ भी नहीं छोड़ना, फुल टाइट भी नहीं करना। टाइट करने से गाड़ी का जो प्रेशर है वो कम हो सकता है, तो गाड़ी का मज़ा भी ख़राब हो सकता है सारा। तो हमने हल्की सी प्ले रखी है ताकि ये इसमें गाड़ी के प्रेशर में मिसाइल वगैरह ना आए। तो अभी इसको दोबारा फिट करते हैं, हमने साफ़ वगैरह कर लिया है, तो इसको अभी दोबारा फिट करते हैं। तो फिट करने के बाद अभी इसकी आवाज़ चेक करवाएंगे आपको। अगर फिटिंग के दौरान आपका जो टैबलेट कवर सही बैठे ना, तो आपने फिर पहले मैग्नेट घुमाना है, क्योंकि ये 1 to 5 का जो टैबलेट कवर होता है, तो वो उसकी टैबलेट जो रोकर हैं और रोकर आर में टैबलेट के रोकर आर में चिड़ियाँ होती हैं, तो वो ऊपर वाली साइड में टैबलेट कवर को फिट नहीं होने देती। तो आपने साहब के पहले मैग्नेट को घुमाना है, आहिस्ता आहिस्ता घुमाते जाना है, साथ में इसको फिट करना है, तो बिल्कुल इजीली बैठ जाएगा। क्योंकि ऊपर वाली साइड में फ्रेम आ जाता है, तो नीचे वाली साइड जो है तो वहाँ पे रोकर आते हैं, इसलिए हमारा टैबलेट का थोड़ा सा मुश्किल फिट होता है। तो आपने इसको हल्का सा वर्किंग करवा के फिर आपने फिट करना है। तो अभी इसको प्रॉपर फिटिंग होती है। तो प्लग कैप भी हमने साथ उतारा था, इसलिए उतारा था क्योंकि इसमें जो है मसला आता है कि आगे टैबलेट कवर बड़ा है इसका, तो इसलिए प्लग कैप बड़ा है, तो आगे आता है तो फिर मसला ख़राब होता है सारा। जो सारी फिटिंग हो गई है, तो इसका ऑयल जो है हमने वो भी डाल दिया है। तो ऑयल की एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा आपके लिए कि ऑयल कौन सा ज़बरदस्त है, ऑयल की पहचान क्या है। तो वो वीडियो भी इंशाल्लाह बहुत जल्द आएगी कि ऑयल की पहचान कैसे करनी है, आपने कौन सा ऑयल डालना है, तो क्वालिटी कैसे चेक करेंगे, तो फुल डिटेल वीडियो होगी उस पर भी। तो अभी फ़िलहाल सीट फिट करते हैं, इसकी फ्यूल टैंक फिट हो गया, यहाँ पे सारा कुछ ओके हो गया। तो अभी फ़िलहाल सीट फिट करते हैं, तो फिर इसको स्टार्टिंग करेंगे अभी। तो अभी हमने स्टार्ट कर लिया बाइक को, तो इसकी आप टैबलेट की आवाज़ सुन सकते हैं। मैं करीब करता हूँ माइक को करीब करता हूँ थोड़ा सा, तो वीडियो में आपको डिटेल में समझ आएगी। हल्की सी रेस है, बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल ऐसे नहीं बाइक की तरह, बिल्कुल नो ज़ीरो आवाज़ है, ज़ीरो बिल्कुल। तो ओके हो गया अभी। तो अभी ये काम ओके हो गया। आज की वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मज़ीद ऐसी वीडियो के लिए आप मेरे यूट्यूब के बेल आइकन को ऑल के प्रेस कर दें, ताकि हर आने वाली अपडेट आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।